Namaste everyone. I want to tell you that I changed my channel name due to some reasons. Please encourage and stay with me so I will make good variety and dishes as now to you all. आज हम बनाएंगे बचे हुए खाने को और सिंपल और टेस्टी कैसे बना सकते हैं। सबका घर में तो चावल बच जाएगा। अभी सिंपल तड़का राइस बनाएंगे। 1 स्पून ऑयल, हाफ स्पून मस्टर्ड सीड, हाफ स्पून ज़ीरा और इसमें 1 स्पून चना दाल, रेड चिल्लीज, थोड़ा हींग डालिए। रेड चिल्लीज को अच्छे से फ्राई कीजिए, ब्राउन कलर आना चाहिए। ये रेड चिल्लीज राइस के साथ खाने में अच्छा लगता है। और करी लीफ, हाफ स्पून टर्मरिक पाउडर डालिए। बस अभी राइस इसमें डालकर मिक्स करेंगे और साल्ट डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी ये रेडी है। ये सिंपल एंड टेस्टी भी रहते हैं। मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए भी अच्छा है। ये एक बार ट्राई करके देखिए। अभी हम इडली के साथ बनाएंगे। बचे हुए इडली कैसे बना सकते हैं? ये एकदम सिंपल है। ये हाथ में ऐसे तोड़ लीजिए और इसके लिए हम ऑनियंस, ग्रीन चिल्लीज, कड़ी पत्ता, बस अभी इसमें 1 स्पून ऑयल डालकर 1 स्पून चना दाल, राई और कड़ी पत्ता, ऑनियन, ग्रीन चिल्ली भी इसमें डालकर फ्राई करेंगे। ज़्यादा मत फ्राई कीजिए, थोड़ा ऐसे क्रिस्पी रहने दीजिए ऑनियंस को। और थोड़ा टर्मरिक पाउडर। अभी इसमें तोड़ी हुई इडली डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। साल्ट डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इडली में साल्ट रहेगा। हमारे घर में तो सुबह इडली थोड़ा ज़्यादा ही बना लेती हूँ ताकि शाम को ऐसे बनाकर खाने के लिए। घर में तो सबको ऐसे पसंद आते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अभी और एक रेसिपी बनाएंगे। चपाती तो हर घर में बच जाएगा। पहले रोटी को ऐसे काट लेंगे। इसके लिए ऑनियंस, कैप्सिकम, टमाटो और थोड़ा गार्लिक एंड करी लीफ ऐसे लंबा लंबा काट कर रखिए। अभी एक कढ़ाई में 1 स्पून ऑयल तक डालेंगे। उसमें ये पीसेस सब डालकर थोड़ा थोड़ा फ्राई करके रखेंगे। सब पीसेस ऐसे ही करके रखिए। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अभी और 1 स्पून ऑयल डालकर इसमें पहले गार्लिक, करी लीफ और ऑनियन, कैप्सिकम डालकर सिर्फ 1 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें साल्ट और टमाटो भी डालेंगे। टमाटो सीड निकाल कर कट करके रखिए। और इसमें चिल्ली टमाटो सॉस में 2 पैकेट डाल रहा हूँ। 2 स्पून तक रहेगा ये। बस ये फ्राई किया हुआ रोटीज़ को इसमें डालिए और इसमें पेपर पाउडर। अभी अच्छे से मिक्स करेंगे। हाई फ्लेम में रख के मिक्स कीजिए। बस ये बन चुका है। देखिए ये
किसी चाट से कम नहीं। आप ज़रूर ट्राई कीजिए, सबको पसंद आएगा। मैं आज 3 रेसिपीज़ बनाई थी, ज़रूर ये तीनों आप ट्राई करके देखिए।